धोड़ा अपा दोनों कितना जोर का भाई ला, तू कदई मेरे बारे में तेरी राय कौन दी, मैं किसी को लागू तन बता रहने दे है यार, बता दे आज तो बता ही दे, रहने दे यार बता दे यार थोड़ा। खत्म हो जानवर है वो, मैं कहूँ खत्म हो एक नंबर को खाना तोड़ो ली दे बस बस, मैं और की कौन सुनू। अरे थारा कोई पेट में कीड़ू है गिरे, अरे ते एक जगह टिको ही को नहीं धर्म भाई। अच्छा आड़ू आदमी हो, जम्मा खत्म हो गई होगी यहाँ, थान जोर धर्म ही को नहीं आ रहे। ले यार जोर क्या को नहीं आया, जोर तो अभी है पर काम करना पड़ा भैया। अब टाली छांग दी, थोड़ी देर बाद जानती रही बात छांगनी पड़ती, लूंग और गिरना पड़ती यार। अरे धोड़ा बात तो तेरी सही है, अब जिया मान ले तू लूंग लांग छांग सी जना माल बकरिया खातर 2 डाली मई ले जियो, मई घड़ो ही करूं काम खेत में घर आ रे, सही है बात तेरी। वाह यार अच्छो मतलब ही आदमी है रे, लूंग खातर इतनी देर में पट गयो। शेरवानी तैयार है क्या? हाँ ठीक है, सुबह लेना आऊंगा जल्दी। आपा पसंद करी भाई है क्या दे बा पसंद करी जी की। हाँ मैं बताई भाई है ने। हाँ पहली पोत लीजिए की। हाँ ठीक है। वो बेल्ट पूछे। हाँ वो बेल्ट करा दियो ने। हाँ ठीक है बढ़िया। हाँ ठीक। अरे जेब है शेरवानी की जेब भी तो कौन कराई यार। अरे जेब तो चाहिए कि मिराज क्या कर लांगा। अरे क्यों हो थोड़ा? अरे यार सुरेंद्र खांसी कौन जान लग रही है यार, 2-3 दिन हो गया खांसी बड़ी हो रही है। अरे यार थोड़ा तू यहाँ कर दारू को ढक एक ले, खांसी उड़ जी। नहीं यार सुरेंद्र दारू खांसी थोड़ी जाए। अरे तू खांसी की बात करे, लोगदां की जमीन तक आ टूट गई दारू ये कर लागे। और सुरेंद्र हाँ मैं यार तेरे के नहीं आओ है के कहो तेरी की याद क्यों नहीं? ना तो के कहो तू बता। अरे मर खत्म हो रहा, मैं तेन 500 रुपया दिया, तू बोले मेरे 500 साली है, मैं सासरा जाके बात कर क्या करेगी? अरे दोड़ा मेरी याद है बाबा, तो मैं सासरा गयो पण सासरा पूगता इन लाका वो ठेको रह गयो, वो ठेकारो बोलियो मन दे 500 रुपया। मर खत्म हो रहा, ये कहते मैं दारू पी गयो। हाली माए ना उमला बात थाली दादा रहे गोद गालेड़ी, मतलब थाली दादा मारी होगी नानी, थाला पापा हो गया मामा रे धर्मेलो हमारा तो भाई तो को नीला। अब आपा कोई प्रोग्राम करा भाई, खुद और पहली पोत दिखे, दूसरा कौन खाई जाए, दूसरा कौन खाई जाए भाई। जितने बुला के लेंगे भाई नीला भाई ने लेके आई तो बात थ्रेसर उमला ओ गुआर सो के कटाओ रे। अरे वो तो थोड़ा सा ग्वार है, ग्वारियो है। थोड़ा सा क्या मतलब हो यार, मैं ग्वार कटान जल्दी माली मार करो बोलो मां साके धर्मे लो गली गयो, बाकी निभाने की जरूरत कोनी, ग्वार कौन कटे मेरे। अरे तो ग्वार कटाते तेने भाई पार्टी दे दूं। पार्टी तो क्या मैं दे मैं कटाऊंगा नहीं यार, कोई मतलब की बात है कि ग्वार वाली यार, ग्वार वाली कोई बात को नहीं। अरे नीला गम्मा आदमी को मिलने लग रहे ग्वार कटाने। मैं क्या कहूं भाई, आदमी को मिलने लग रहे मेरा ग्वार कौन कटाई। अरे दौड़िया जेवड़ो ला डांग ला खेत में आड़ो आदमी जागो।